हेलो गाइज, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं ब्लीड XYZ। गाइज आज हमारे पास में बहुत सारी रैंडम अलग अलग चीज़ें जो कि डेली लाइफ में यूज़ आती हैं। हमने सोचा कि क्यों ना कुछ मज़ेदार चीज़ करते हैं और इस रोलर के नीचे इन सब को रख करके चलाते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो शुरू करते हैं फटाफट से। तो भाई यहाँ पर आप देखिए किस तरीके से जो साबुन है रोड के अंदर चला गया है। और यार इसमें तो वास्तव में मजा आया है। जो रोड का प्रिंट है ना वो इसके ऊपर छप गया है नीचे की तरफ और ऊपर से एकदम फ्लैट हो गया है। और यहाँ पर लाइफ बॉय की जो पन्नी है वो भी ऊपर चिपकी हुई है। और भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से जो कोलगेट है यहाँ पर हो गई है। एक को हमने बंद रखा था और ये वाली जो है इसको खुला रखा था, लेकिन एकदम यार ये तो पिचक गई है। आप देखिए इसकी जो विड्थ है, जो मोटाई है वो बिल्कुल खत्म सी हो गई है। और रोड के ऊपर किस तरीके का हो गया वो भी आप देख ही सकते हैं भाई। यहाँ पर उजाला की 3 बोतल्स हैं, एक जो है खड़ी हुई है, दूसरी जो है वो पड़ी हुई है और तीसरी जो है हमने खोल के रखी है। तो रोलर को एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या होता है। और गाइस सबसे ज्यादा मजा तो इस बार आया है, रोलर की हालत आप देखिए वहां पर। और यहाँ रोड के ऊपर भी आप देख सकते हैं जो उजाला नील है ना वो पूरे रोड के ऊपर हो गई है। और भाई मेरे क्लॉथ्स के ऊपर, कपड़ों पे भी आप देखिए यहाँ पर काफी सारा गिर गया है, लेकिन क्या करें भाई, साफ करना पड़ेगा। लेकिन मजा इस बार जो है काफी आया है। आप देख सकते हैं किस तरीके से दिख रहा है। और जो बॉटल्स हैं वो तो पिचकी गई होंगी यार। तो गाइस आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो जो लाइक का बटन है वो दबाना मत भूलना, सब्सक्राइब और जो घंटी वाला आइकन है ना वो तो दबा ही लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत से, तब तक के लिए नमस्कार।